अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक्सप्लोरिंग द वर्ल्ड ऑफ इंश्योरेंस में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। जैसा कि इस चैनल के इंट्रोडक्शन में आपको बताया गया था, हम हर टॉपिक पे 3 तरीके से वीडियो तैयार करेंगे। पहले मरहले में हम किसी भी पॉलिसी कॉन्ट्रैक्ट एंडोर्समेंट क्लॉज को इंग्लिश ज़बान में पढ़ेंगे ताकि किसी डॉक्यूमेंट को सही तरीके से पढ़ने का अंदाज वाज़िया हो सके। ये वीडियोस चैनल की प्लेलिस्ट रीडिंग अ डॉक्यूमेंट इंग्लिश में अपलोड कर दिए जाएंगे। दूसरे मरहले में इन तमाम वीडियोस का उर्दू वर्जन तैयार किया जाएगा और ये वीडियोस चैनल की प्लेलिस्ट रीडिंग अ डॉक्यूमेंट उर्दू में अपलोड कर दिए जाएंगे। आखिरी मरहले में इन तमाम टॉपिक्स को तफसीलन डिस्कस किया जाएगा और ये वीडियो हर टॉपिक की मुताल्लिका प्लेलिस्ट में अपलोड किए जाएंगे। आइए देखते हैं आज हमारा टॉपिक क्या है। Aircraft damage endorsement, policy number. In consideration of the payment by the insured to the company of the sum of rupees. Additional premium, it is hereby agreed and declared that the insurance under the policy shall, subject to the special conditions hereinafter contained, extend to include loss or damage to the property insured by fire or otherwise directly caused by aircraft and other aerial devices and/or articles dropped therefrom. Provided always that all the conditions of the policy shall apply as if they had been incorporated herein, and for the purpose hereof any loss or damage as aforesaid shall be deemed to be loss or damage by fire. Special conditions. 1. The liability of the company shall in no case under this endorsement and the policy exceed the sum insured by each item of the policy. 2. This insurance does not cover any loss or damage caused by any aircraft to which permission to land has been extended by the insured. जी नाजरीन, इस वीडियो में हमने डॉक्यूमेंट्स के कंटेंट्स को आपके लिए पढ़ा। अगर हम डॉक्यूमेंट्स के कंटेंट्स को सही तौर पे पढ़ पाएँ तो मजमून पे हमारी गिरफ्त काफ़ी हद तक मजबूत हो जाती है। इस वीडियो का मकसद लोगों के लिए इंश्योरेंस के डॉक्यूमेंट को सही तौर पे पढ़ने और समझने में सहूलत पैदा करना है। अगले मरहले में इन डॉक्यूमेंट्स का उर्दू तर्जमा आप लोगों की खिदमत में पेश किया जाएगा। उम्मीद है आप हमें अपनी राय से आगाह करेंगे ताकि हम बेहतर तौर पर इंश्योरेंस की तमाम पॉलिसी एंडोर्समेंट क्लॉजेस को आसान इंग्लिश और उर्दू में ट्रांसलेट कर सकें। इस वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया। अपने फीडबैक से हमको आगाह कीजिएगा। अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आमीन।